अरे वाह, आज बहुत दिनों बाद मौका मिला है पापा की सेवा करने का। अच्छे से करती हूँ। ये लो पापा। अरे वाह, कितना अच्छा लगता है बिना कमाई के घर में खाना खाना। वाह, मजा आ गया आज तो सच में। अरे पापा कितना काम करते रहते हैं, पापा के लिए कोई इतना नहीं करता। ये लो पापा, आप पानी पियो। अरे वाह मेरी गुड़िया, वाह बहुत अच्छी प्यारी गुड़िया है। अरे फिर से लाती हूँ, ये मेरा काम बढ़ाती रहती है। अभी जाकर देखता हूँ। आप लोग भी पापा से प्यार करते हो तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब